आवाज की दुनिया के दोस्तों को आपकी भूमिका का नमस्कार। विक्रमी संवत 2076 के अनुसार ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि तदनुसार 9 जून 2019 दिन रविवार आज का शुभ विचार। यदि आप किसी के बारे में अच्छा नहीं बोल सकते हैं तो आपको उसके बारे में बुरा बोलने का भी कोई हक नहीं है। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।